बैठ जाओ फिर सीधा। कैसे हो? अच्छे हो। आज मैं आपको कौन सी क्रिया करवाऊंगी? हाँ, जंगली जीव और पालतू जीव दोनों के बारे में। ठीक है। जंगली जीव कौन कौन से होते हैं? जंगली जानवर शेर, हाथी, चीता, बाघ, तेंदुआ, तोता हाँ जंगल में भी रहते हैं। जेब्रा, पालतू जानवर कौन कौन से हैं? ये है डोंकी गधा, ये है बकरी। अरे बकरी कैसे होती है? और बिल्ली और बताओ और डॉग। अच्छा ये जानवर कौन कौन से हैं? ये जिराफ हो गया, गोरिल्ला हो गया, तेंदुआ हो गया, भालू हो गया, हाथी हो गया, शेर हो गया, कंगारू हो गया। और ये पालतू जानवर है, डोमेस्टिक एनिमल, घोड़ा, तू नाम लिख रहा है। वैसे कौन कौन घेरा बना लो। ये देखो मेरे पास चित्र है। चित्र में देखो एक साइड एक तरफ है जंगली जीव और एक तरफ है पालतू जीव। जंगली जीव कौन कौन से हैं? जैसे अपने आप टाइगर, ठीक है, जेब्रा, रेड पोंडा, पोंडा देखा है? नहीं देखा? होता है ना भालू की टोपी होता है, भालू जैसा होता है जैसे। ये है ये है भालू, ये है जिराफ, ये है गोरिल्ला, ये है ना, ये देखा है? ये जंगलों में रहते हैं क्या? ये जंगलों में रहते हैं। ये है लाइन और ये वाले हैं पालतू जीव। पालतू जैसे कैमल है, हमारे यहाँ रहता है कैमल, किसी के पास ये बकरी। सब कहते हैं किसी के पास गए, कोई खरगोश पालता है, कोई कुत्ता पालता है। भेड़ तो कुछ घरों में होती है, आपके कुत्ता बकरी है।